आप सभी का आरकेसी नवादा पे स्वागत है। आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के लिए आज मैं सबसे पहले अपने भगवान को सामने ला रहा हूँ कि कोई भी शुभ काम करने के लिए सबसे पहले श्री गणेशाय नमः का शुरुआत किया जाता है, क्योंकि इनका सब में सर्वोपरि स्थान है। तो आज हम लोग इनको नमन करके आगे बढ़ते हैं और अपने टाइपिंग टेस्ट पे बात शुरू करते हैं कि एग्ज़ाम के लिए क्या हमें इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो हम लोग लॉगिन करने के बाद जब हमें सिस्टम मिलेगा 1 मिनट के लिए, उस 1 मिनट में करना क्या है आपको, तो सबसे पहले आप ये ध्यान देना कि कीबोर्ड आपका मेन चीज़ है, आपका कीबोर्ड जो आपका हथियार है। तो कीबोर्ड चेक करना है हमको सबसे पहले कि उसका सारा की काम कर रहा है कि नहीं, और जो की अगर नहीं काम कर रहा है तो उसका देखना कि मिडिल पार्ट में उसको दबाना, क्योंकि हर कीबोर्ड में किसी में जब वो ढीला हो जाता है ना तो उसका मिडिल पार्ट से वो काम करता है। तो अगर मिडिल पार्ट दबाने से भी अगर वो काम कर रहा है तो आप कीबोर्ड को चेंज मत करना, क्योंकि कीबोर्ड चेंज करने में बहुत समय चला जाएगा और हो सकता है कि आपका टाइम भी डिस्टर्ब हो। तो अगर कीबोर्ड चेक करने के दौरान हम देखेंगे कि अगर कीबोर्ड का जो की है, खास करके शिफ्ट हो गया, स्पेस बार हो गया और हमारा एंटर हो गया, ये सब की अगर मिडिल पार्ट दबाने से काम कर रहा है, ये एकदम इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपका की मिडिल पार्ट दबाने से काम कर रहा है तो हम कीबोर्ड चेंज नहीं करेंगे। और उसके बाद उसी डेमो के दौरान हम लोग सबसे पहले जो हमारा एक सेंटेंस होता है द क्विक ब्राउन फॉक्स लेजी डॉग वाला, उसको दबा के देख लेंगे कि हमारा की कैसा चल रहा है, किस की पे कैसे प्रेस कर रहे हैं, ये एकदम ध्यान से। ठीक है, डेमो के दौरान सबसे पहला सेंटेंस इसी को तैयार करना। उसके बाद अगर वहाँ डेमो में कोई सेंटेंस है तो आप उसे टाइप करके देख लेना कि आपका कैसा कीबोर्ड परफॉर्म कर रहा है। अगर किसी भी की में भी आपका की का जो फंक्शन है वो काम नहीं कर रहा है मिडिल पार्ट दबाने से भी, तो तुरंत इन्विजिलेटर को बुला करके उसको चेंज कराना, उसमें फिर कोई डाउट नहीं। क्योंकि जब हमारा की किसी तरीके से काम नहीं करेगा तो उस कीबोर्ड को हम यूज करने से क्या फायदा। पर एकदम ये ध्यान रखना कि अगर मिडिल पार्ट भी दबाने से काम हो रहा है तो कीबोर्ड मत चेंज करना। ठीक है, क्योंकि वहां पर कीबोर्ड जो होता है ना, जो रखे रहते हैं वो और फॉल्टी होते हैं। तो इसको एकदम ध्यान देना कि आपका ये बहुत मेन पॉइंट है कीबोर्ड चेंज करने और नहीं चेंज करने का, कि मिडिल पार्ट से अगर कीबोर्ड काम कर रहा है हम उसे चेंज नहीं करेंगे। ठीक, स्क्रीन पर जो भी मैसेज आते रहेगा उसको फॉलो करना, क्योंकि वहां पर स्क्रीन पे मैसेज आता है और उस मैसेज को आप अगर देखते जाएंगे तो आपका सारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होते जाएगा। ठीक, उसके बाद एक पॉइंट और है कि आपको टाइपिंग के दौरान ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है। ये एक बहुत बड़ा बात है, मैं बराबर बोलता हूं कि ओवर कॉन्फिडेंस कभी मत होना कि हम बहुत अच्छा मारते हैं, हम बहुत अच्छा किए हैं, ये नहीं। आपको अपना बेस्ट देना है एग्जाम हॉल के अंदर। ठीक है, तो एग्जाम हॉल जब हमारा 1 मिनट का जो पार्ट है इसमें ये सब करेंगे। प्लस क्या है कि आसपास के जो स्टूडेंट हैं उन सब से भी आपको बात नहीं करना है। ठीक है, ये बहुत पॉइंटफुल बात है कि किसी से भी आपको बात नहीं करना है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आपका इन्विजिलेटर से ही आपको बात करना है, उसके अलावा कोई नहीं। अगर आपके आसपास कोई खड़ा हो जाता है या पीछे कोई आ गया या कोई आसपास का कोई लड़का है या कोई लड़की ही है और आप अपने आप को दिखाना चाह रहे हैं कि हमारा स्पीड बहुत अच्छा है, तो ये चीज कभी मत करना। ये आपका जीवन का बात है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं कि वो 30 सेकंड में क्या करेंगे। तो 30 सेकंड में आप अपने आप को रिलैक्स करना, अपने माइंड को शांत करना और अपने आप को शांति से सोचना कि अब हमको अपना एक्चुअल टेस्ट देना है, जिसके लिए कि आपकी ये तैयारी हो चुकी है। और इस समय में एक बार फिर मैं कहूँगा कि जो आपके भगवान हैं, जो भी हैं, उनको नमन करना और अपना बेस्ट देने का प्रयास करना, क्योंकि अब जो समय आया है वो आपका एक्चुअल समय है और इसी समय का आपका इंतजार था इतने सालों से। और आपका जो मेहनत है आज वही मेहनत यहाँ रंग लाएगा, क्योंकि अनुभव कभी भी बेकार नहीं जाता, कोशिश कभी भी बेकार नहीं होता है। और इसी जगह पे मैं जो पुराना कहानी फिर बोला था, कछुआ खरगोश वाला, कछुआ बन के टाइप करना भाई। जिनका स्पीड बहुत अच्छा है वो कछुआ बन के करना, जिनका स्पीड बॉर्डर पे वो बहुत मुश्किल से कर पाते हैं, तो आपका जो ट्रेजेडी है, जो आप सीक्वेंस बनाए हुए हैं, आप उसी प्रकार से टाइप करने का सोचना। ठीक है, ये 30 सेकंड के अंदर ये सोचने वाली बातें हैं। अब हम लोग आते हैं कि हमारा 10 मिनट जो एक्चुअल टेस्ट होगा उसमें क्या करना है, आपको क्या क्या सोचना है, वो हमारा मेन पॉइंट है जो 10 मिनट का एक्चुअल टेस्ट पे बात होगा। 10 मिनट के एक्चुअल टेस्ट में आपको वहाँ पे स्क्रीन आ जाएगा और आपका जो इंस्ट्रक्शन वहाँ पे दिए रहेंगे उसको जरूर पढ़ना। इंस्ट्रक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वो इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद जो आपका वहाँ फॉलो करने के लिए बोलेंगे उसको आपको फॉलो करना है। देखना कि आपका अगर पैराग्राफ वहाँ जो सामने आया है वो सिंगल एक लाइन में है क्या, ये सब तो स्टार्टिंग में जस्ट तुरंत दिख जाएगा। तो अगर सिंगल लाइन में पैसेज है
तो हम लोग उसको टाइप करते जाएंगे, कंटिन्यू टाइप करेंगे और टिल लास्ट तक, जहां पर जाके पैसेज एंड होगा वहां पर देखना कि कोई इंस्ट्रक्शन आता है क्या कंटिन्यू करने का, कंटिन्यू या सबमिट। ये ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जहां पे आपका पैसेज का लास्ट वर्ड पहुंचते हैं और वो जैसे ही एंड होता है वो लास्ट पॉइंट, तो वहां पे कंटिन्यू आ रहा है कि सबमिट आ रहा है। अगर वैसा आ रहा है तो कंटिन्यू करेंगे, अगर कुछ भी नहीं आ रहा है तो हम लोग ऊपर जाएंगे और ऊपर में फिर से स्टार्ट करेंगे पॉइंट को। ठीक है, ये एकदम ध्यान देना। तो ऊपर के जब पार्ट पे हम जाएंगे, अगर हमको दिखता है कि हाँ आगे में स्पेस है, तो हम वहां पर एक टैब या 5 स्पेस का यूज करेंगे। और इसी प्रकार से जब वो पूरा पैराग्राफ वो जो लास्ट जाएगा, जैसे कि ये टाइप करते जा रहे हैं एंड इंडेंट वाला जो सेंटेंस है, ये करते गए लास्ट में जाके लक के पास फुल स्टॉप है, तो यहाँ पर एक इंटर पड़ेगा। ठीक है, और ये जब यहाँ पे एक इंटर पड़ा तो फिर आगे हमारा यहाँ पे स्पेस दिख रहा है, उसके बाद वी है, तो यहाँ पर फिर हम एक टैब या 5 स्पेस लेके वी को टाइप करना शुरू करेंगे। तो ये सिम्टम है पैराग्राफ टूटे हुए मैटर्स का, जो कि मैंने आपको दिखा रहा है। अभी मैं आपको आगे फिर एक इमेज में भी दिखाऊंगा कि कैसे ये टूटा हुआ दिख रहा है, कहां पर आपको कंफ्यूजन नहीं हो, पैसेज एकदम सामने दिख रहा है। आपको एकदम ध्यान देना है कि अगर आगे स्पेस है तो 5 स्पेस लेंगे या 1 टैब लेंगे। जहां पे पैराग्राफ टूट रहा है, लक डॉट के पास कैसे पता चलेगा कि टूट रहा है, तो जस्ट नीचे वाला पैसेज आपसे दिखेगा जो आपको दिखा रहा हूं। देखिए आगे का जो मैंने पैसेज है वहां पे रेड कलर से शो कराया है, तो यहां पर ऑप्शन मैंने दिया है टैब या 5 स्पेस। जहां पे पैराग्राफ टूट रहा है, देखिए लक डॉट के पास, तो डॉट दिए, उसका फिर एक एंटर मारेंगे। ठीक, नीचे कर्सर हमारा आया, वहां पे फिर हमारा टैब या 5 स्पेस। ये एक सिम्टम है, इसको तुम ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसी पॉइंट के हिसाब से आपका काम होगा। ठीक, उसके बाद हम लोग चलते हैं कि ये सिम्टम तो हो गया। उसके बाद क्या है ना कि आपको इरर पे भी ध्यान देना कि कैसे आपका क्या काम करेगा इरर का। इरर के बारे में बताता हूं। इरर का क्या है कि पारा के सीट में स्पेस दिख रहा है, तो वो तो 5 स्पेस वाला सर हो गया, पारा खत्म हो गया तो वहां पर इंटर वाला भी सिम्टम कर दिया। आपको जो इंस्ट्रक्शन वहां आते रहेंगे उसको भी आपको ध्यान देना है। ठीक, उसके बाद इरर पे जो मैं आ रहा हूं कि इरर जो हमारा मेन जो फंक्शनिंग अभी जो रेलवे स्टेशन बोला है, 2 ही तरह का, हाफ इरर और फुल इरर। तो सिंपल सी बात है कि अगर कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक किसी शब्द में हो गया, किसी भी शब्द में अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो गया तो वो फुल में सीधे जाएगा। ठीक है, और अगर कोई लाइन रिपीट कर रहे हैं, हमसे रिपीट हो गया, तो उसका एक 1 इरर है और उसके जो स्टॉक्स हैं वो आपका रिपीट के दौरान वो आपका रिपीट होगा तो वो प्रॉब्लम करेगा। उसके लिए आपको 1 इरर का ये होगा, उसके स्टॉक्स काउंट नहीं होंगे। फिर एक लाइन स्किप वाला प्रॉब्लम है, अगर वहां पे ये स्किप भी कर रहे हैं तो वो भी एक 1 इरर में काउंट होगा। ठीक है, इसको ध्यान देना, ये रेलवे सर बोला है। उसके बाद आपका है कि कैपिटल और स्मॉल का जो चक्कर है, ठीक, वो अगर कैपिटल है और स्मॉल कर दिए तब भी हाफ, अगर स्मॉल है और कैपिटल कर दिए तब भी हाफ। ठीक है, या क्वेश्चन मार्क, कॉमा, बैक स्लैश, फॉरवर्ड स्लैश, फुल स्टॉप, अगर ये छूट जा रहा है तब भी हाफ इरर है। वर्ड के बीच में कोई अगर एक्स्ट्रा स्पेस आ जा रहा है तब भी आपका हाफ इरर होगा। सपोज दैट कि मान लिया कि यहाँ पे लिखा हुआ है एन हिरेंट, ठीक है, ऑफ ए पर्सन, तो अगर हम ये सिम्टम लिखते जा रहे हैं और ए और स्पेस के बाद पर्सन आ गया, अब पर्सन में PER दिए और वहां पे PR के बाद एक स्पेस पड़ गया, या 2 स्पेस पड़ गया, या 3 स्पेस पड़ गया, या 4 स्पेस पड़ गया, और उसके बाद अगर हम SON लिख देते हैं, ये हमारा हाफ इरर में काउंट होगा पर्सन। ठीक है, उसका फिर स्पेस देंगे एन के बाद और कुछ टाइप करेंगे। फिर वन डे है, स्पेस दिए, फिर फिजिकल, फुल स्टॉप, बाई चांस आपसे फुल स्टॉप नहीं पड़ा तो यहाँ पे हाफ मिस्टेक। ठीक है, फिर THE द है, द में अगर हमारा T कैपिटल नहीं हो गया, THE स्मॉल हो गया तब भी हाफ मिस्टेक। ओपिनियंस है, पूरा टाइप कर दिए। डिफर है, DIFF स्पेस पड़ गया, ER आ गया, हाफ मिस्टेक। IN है और हमसे AN हो गया, फुल मिस्टेक। THIS है, TH लिखे, स्पेस पड़ गया और वहां पे हो गया MIS, तो वहां पे आपका TH स्पेस पड़ा, वो एक फुल में गया, MIS पड़ गया, वो एक फुल में गया। ये इसको ध्यान देना है। स्पेलिंग मिस्टेक बहुत बड़ा बात होगा। ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक पे ध्यान देना। अगर बाई चांस आपका हाथ से कोई वर्ड का पहला करेक्टर ही मिस हो गया स्पेलिंग से, तो आप प्रयास करना कि उस वर्ड को कंप्लीट करना, ताकि आपका स्टॉक्स मेंटेन हो। रेलवे स्टॉक्स का जिक्र कर चुका है अपने नोटिफिकेशन में, तो स्टॉक्स को मेंटेन करते चलना, क्योंकि जब आपके पास स्पीड है तो स्टॉक्स को मेंटेन करेंगे, स्टॉक्स मेंटेन करेंगे तो बाई चांस आपसे 300 वर्ड ही टाइप हुआ, और अगर ये स्टॉक्स मेंटेन नहीं किए तब भी हम फेल कर जाएंगे।
क्योंकि वो बता रहा है फुल टाइप्ड 300 वर्ड। आप अगर 300 वर्ड टाइप कर लेते हैं तभी आप स्टार्ट करेंगे बिगिनिंग से। तो ये ध्यान देना कि अगर कोई भी वर्ड गलत भी होता है तो आपको पता होगा कि वो मेरा फुल मिस्टेक है, तो ध्यान देना कि उसका स्टॉक्स मेंटेन कीजिए। वो जितने स्टॉक्स के हैं उसके आगे के उतने स्टॉक्स दबा दें ताकि आपका स्टॉक्स मेंटेन हो सके। ठीक है, अब ये एक देखिए वहां पैराग्राफ टूटा हुआ था। मान लिया अगर ऐसा पैराग्राफ है सिंगल पैराग्राफ कि कैन वन फेल हैज फॉर, तो सिंगल पैराग्राफ क्या है कि जैसे हम लोग टाइप कर रहे थे वैसे ही टाइप करते जाएंगे। जहां पे हमारा सक्सेस के पास आके खत्म हुआ, यहाँ फुल स्टॉप है तो ठीक है, नहीं है तो स्पेस देंगे और फिर कर्सर को ऊपर से स्क्रॉल करेंगे और फिर जो हमारा कैन वन अगर जो दिख रहा है वहां से फिर स्टार्ट करेंगे। तो मतलब है कि अगर सिंगल पैराग्राफ है, सिंगल पैराग्राफ में फुल स्टॉप के बाद अगर वहां पे जो दिखेगा इंटर नहीं स्पेस देना। पैराग्राफ अगर टूटा हुआ मैटर है तो जहां पे लास्ट कर रहे हैं वहां पे इंटर मारेंगे ताकि पैराग्राफ जो टूटता है वो इंटर से टूटता है। तो ये माइंड में डाल लेना कि पैराग्राफ अगर टूट रहा है तो इंटर मार के स्टार्ट होगा। सिंगल पैराग्राफ में अगर पैसेज है तो फुल स्टॉप स्पेस। ठीक है, एकदम ये ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि पैराग्राफ टूट रहा है तो लास्ट जहां पे फुल स्टॉप पड़ा वहां पे एक इंटर और स्टार्ट फ्रॉम बिगिनिंग। पैराग्राफ नहीं टूट रहा है तो वहीं से करेंगे। तो इसी साथ ये वीडियो में इतना ही दिया हूँ, बाकी सारे मैंने बता चुका है। हाफ फिगर फुल फिगर का सब वीडियो है, उसको ध्यान से सुनना, एक बार नहीं 2-3 बार सुनो। अभी क्या आपको आप टाइपिंग नहीं करना है, ये सब वीडियो को 2-3 बार सुनिए ताकि आपके माइंड में बातें बैठ जाए कि कैसा हमें करना है। ठीक है, तो थैंक्स, बेस्ट ऑफ लक ऑल स्टूडेंट, और आशा करूंगा कि आपका जो मेहनत है वो आपका रंग लाएगा। और किसी तरह का आपको डाउट अब नहीं रहना है। कोई भी डाउट है एक वीडियो को एक बार नहीं 2-3 बार सुनिए। अब कुछ टाइपिंग नहीं करना है, अब जो है बस अपने आप को रेडी कीजिए और जहां भी ठहरे हुए हैं प्रयास कीजिएगा, इधर उधर ज्यादा घूमने की जरूरत नहीं है। अपने आप को सेफ रखना है, खुद से ज्यादा आपको अपने उंगलियों को सेफ रखना है। वो दिखा रहा है ना बेस्ट ऑफ लक में 2 उंगली, तो यानी कि आपकी उंगलियां बहुत है आपके इंपॉर्टेंट। और सेंटर पे 1 घंटा कम से कम बिफोर पहुंचना भाई, उसमें कोई कोताही मत करना। बिफोर पहुंच के आराम से रेडी रहना और देखना वहां पर कि क्या क्या होता है। ठीक है, ओके, थैंक्स।